जब घर में कोई न्यू चीज आती है तो खुशी का लेवल तो बढ़ता ही है, साथ में जब तक वो घर में ना आ जाए उसकी क्यूरियोसिटी भी खत्म नहीं होती। आपके साथ भी ऐसा होता है तो जरूर बताइएगा। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज फरीन अलवी। ये है हमारा फ्रिज और इसको हम कर रहे हैं रिप्लेस, क्योंकि अब इसकी अंदर आत्मा ने भी जवाब दे दिया है कि कंजूसो अब तो मुझे कबाड़ी वाले के हवाले कर दो। अम्मी और भाई सिलेक्ट करके पहले आ गए थे, लेकिन जब मैं चेक करने गई तो मुझे ये फ्रिज हमारे फ्रिज जितना ही लगा और स्पेस भी काफी कम था। इसलिए मैंने अपनी आंखों को फिर से सोला कर लिया और मेरा दिल आ गया ब्लैक वाले डबल डोर वाले इस फ्रिज पे, जिसमें अच्छा खासा स्पेस है फॉर द एक्स्ट्रा एडिबल चीजों के लिए। तो ये रहा बिल और कल है इसकी डिलीवरी। हम चले घर। सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो। बाय बाय।